ये गोंद के लड्डू जो हमारे घर में हर सर्दियों में ज़रूर बनते हैं। ये लड्डू खाने से हड्डियों में सारी तकलीफ़ें दूर हो जाती हैं। वेलकम टू माय चैनल। राधे राधे। चलिए शुरू करते हैं लड्डू बनाना। ये मैंने ड्राई फ्रूट ले लिया है। ये 100 ग्राम मैंने बादाम लिए हैं, 100 ग्राम काजू, 50 ग्राम पिस्ता लिया है और 50 ग्राम वाटरमेलन सीड्स लिए हैं और 50 ग्राम ही मैंने सौगी ले ली है। जी मैंने 100 ग्राम गोंद ले लिया है। ये काफ़ी मोटा है। अब इसे मैं थोड़ा सा दरदरा करके पीस लूँगी। ये देखिए ये दरदरा पीस चुका है। अब एक कढ़ाई लें, उसमें 2 कड़छी देसी घी डाल लें और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे गरम करके एक एक करके सब ड्राई फ्रूट भून लें। सबसे पहले मैंने बादाम डाले हैं, बस इसे भून लें। ब्राउन होने पर इसे निकाल लें। अब काजू डाल दें, इसे भी ब्राउन होने पर निकाल लें। अब पिस्ता डालें और उसे भी भून कर निकाल लें। अब वाटरमेलन सीड्स को भी डालें और अच्छे से भून कर निकाल लें। अब हम किशमिश को भी डालकर भून लेंगे, बट इन्हें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ी देर चलाना है और बाहर निकाल लेना है। ये मैंने 100 ग्राम मखाने लिए हैं और इन्हें भी इसी प्रकार अच्छे से भून कर निकाल लें। 2 कड़छी घी में ये सब चीज़ें भुन गई। अब घी ख़त्म हो गया। अब फिर से मैंने इसमें 1 कड़छी घी डाला और इसे गर्म किया और जो मैंने दरदरा गोंद को किया था अब मैं इसे भून कर निकालूंगी। ये देखिए ये कितना अच्छे से फूल गया है। बस इसी प्रकार भून कर इसे अलग से निकाल लें। जी मैंने 1 नारियल ग्राइंड कर लिया था। अब इसे भी मैं इसमें अच्छे से भून लूँगी। अब घी में डालते ही इसकी खुशबू पूरे घर में फैल जाती है। ये देखिए ये भी अच्छे से भुन गया है और इसे भी निकाल लें। अब 2 चम्मच सौंठ को भी भून कर रख लें। अब इस कढ़ाई को साफ करके इसमें 2 कड़छी घी डाल लेंगे और 3 कप आटा डाल लेंगे। 1 2 ये 3 कड़छी घी डाल दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले जो घी और आटे को मिक्स करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि ये आटा बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है, इसलिए इसे चलाते रहें कहीं ये नीचे ना लग जाए। ये देखिए अब ये आटा और घी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब धीरे धीरे ये थोड़ा ग्रीसी दिख रहा है और अब आटे ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है और आटा भी ये ब्राउन हो रहा है। आप ये पूनी देखिए, इस पे कितना घी दिखाई दे रहा है। बस अब आटा भी ब्राउन हो चुका है। हमारा ये आटा तैयार हो चुका है। अब गैस बंद कर दें और इसे ऐसे ही छोड़ दें। अब एक मिक्सी ग्राइंडर लें और उसमें एक एक करके सारे मेवे ग्राइंड कर लें। सबसे पहले मैं मखानों को ग्राइंड करके निकाल लूँगी। अब बाकी सारे ड्राई फ्रूट डालकर इसे ग्राइंड करके निकाल लें। जी मेवे दरदरे ग्राइंड हो गए हैं। बस इतने ही करने हैं, ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना। अब आप ये भुना हुआ गोंद एक बड़ी थाली में डाल लें और इसे छोटी प्लेट ऊपर रखकर प्रेस करके इसे पीस लें।
ये देखिए ये गोंद भी दरदरा हो चुका है। आप एक परात ले लें, जहाँ कोई बड़ा बर्तन ले लें। इसमें सबसे पहले भुना आटा डाल लें और फिर एक एक करके सारे मेवे इसमें डाल लें। जी मैंने गोंद डाल दिया। अब इसमें मखाने का पाउडर डाल दें, फिर कोकोनट डाल दें और इसके साथ साथ ही किशमिश भी डाल दें। अब इसके साथ ही ग्राइंड किए हुए सारे मेवे डाल दें। अब इसमें 1.5 कप ब्राउन शुगर डाल दें। आप इसमें चीनी डाल सकते हैं, शक्कर या गुड़ भी डाल सकते हैं। आप इसे मिक्स कर लें और इसकी बाइंडिंग देख लें कि लड्डू बनता है या नहीं बनता। अगर नहीं बनता तो इसमें थोड़ा घी डाल दें, मगर इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी आई है। जी देखिए ये लड्डू कितना अच्छा बनकर तैयार हो गया है। बस इसी प्रकार हम एक एक करके सभी लड्डू तैयार कर लेंगे। ये लड्डू खाने में बहुत टेस्टी, हेल्दी, हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। इससे सर्दी, खांसी, जुकाम से भी राहत मिलती है। ये लड्डू बच्चों से लेकर बूढ़ों तक के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। आप भी इसे बनाएं, खाएं, खुद भी खाएं, दूसरों को भी खिलाएं। राधे राधे।